फ्रेंड्स, वेलकम टू स्वाद दिल। आज मैं आपके साथ एक होम रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। खांसी में इंस्टेंट रिलीफ देती है। एक पैन में हम 2 कप पानी गरम करेंगे। में 8 से 10 तुलसी के पत्ते, 6 से 7 लौंग और 10-12 काली मिर्च डालकर पानी को उबलने देंगे। पानी को तब तक उबालें जब तक ये जलकर आधा ना हो जाए। पानी आधा हो जाने पर गैस ऑफ कर दें। काढ़ा बनकर तैयार है। ये खांसी में आपको इंस्टेंट रिलीफ देगा।